मैंने अमेज़ोन से ये जो शीट ख़रीदा है, दिस इज़ वेरी यूज़फुल। मैं बताती हूँ मैंने कहाँ पे यूज़ किया है इसे। ये देखो मैंने फ्रिज में यूज़ किया है। कितना प्रॉपरली ऑर्गेनाइज्ड दिख रहा है सभी चीज़ें, इतना प्यारा लग रहा है ये। अभी मेरा फ्रिज का जो साइड से जो गंदा हो रहा था, स्पेशली ये जो एरिया है यहाँ पे जो गंदा होता है, इसे जो रेगुलर शीट जो फ्रिज शीट्स है वो उसे कवर नहीं कर पाता है। यहाँ पे सभी जगह पे गंदा हो जाता है। तो अभी जो दिख रहा है ये बहुत ही अच्छा दिख रहा है। अगर आप देखो तो काफ़ी अच्छा दिख रहा है, ये चीज़ प्यारा लग रहा है।